भैया मोबाइल बन जाएगा? हाँ भैया बन जाएगा। अरे इसका मदरबोर्ड खराब है। क्या खराब है? मदरबोर्ड। अरे मादर बोर्ड नहीं होता, मदर बोर्ड आता है। लाओ देखे। आईसीयू भी नहीं है इसमें। और जनरल वार्ड? वो आप देख लो। अरे वो आईसी होता है, आईसीयू नहीं होता। ठीक है भैया बना दो, मैं आपको प्रेग्नेंट कर दूंगा। क्या कर दोगे? अरे भैया जो इस पे नहीं करते प्रेग्नेंट। अरे वो प्रेग्नेंट नहीं होता, पेमेंट होता है। इसीलिए कह रहे हैं कि थोड़ा पढ़ लिख लो। अरे आप पढ़ो ना भैया। अरे मैं बीएससी किया हूँ। हाँ वो तो दिख ही रहा है। मोबाइल तो बना रहे हो, क्या कर रहे हो? पैसा लो, तुम अपना मोबाइल पकड़ो। नहीं बनेगा। ऐसा करो ना, साफ साफ बनाने सहूरे नहीं है। भाग भाग, निकलो तुम, जल्दी निकलो यहाँ से, निकलो।